So in your paper, there will be in total 50 questions. All will be objective type. You will be given OMR sheet to mark your answers, right? And only one of the answers will be correct. In no case you are to mark or you are to darken two circles. Otherwise, your response will not be entertained, right? And also, if you apply whitener, white ink on the options, that will also not be considered. So make it sure, once you are sure about it, only then you darken the circle with a pen. Otherwise, what is the option at hand you have? You can shade the circle with a pencil first. After you do the whole of paper and you are sure about the answers, then you darken with a pen. But sometimes what happens is you don't have much time left afterwards. So then you forget to darken the circle. Keep this thing in mind. After half an hour, darken first 10 circles. After 15 minutes, darken next, you can say 10 circles, like that. Otherwise, in the end, if you don't have time, then all will be left. So what you will do in a hurry, you will mark the wrong circles. So please manage your time properly. You have to manage the time and do the paper in a nice way. So no white ink is allowed. You can't darken or you can't shade two circles as well. Only one circle is allowed, right? Then there will be 50 questions in all, but paper will be of 40 marks. There will be 50 MCQs, but paper actually will be of 40 marks. So what we are going to do is, we will be giving 0.8 to each MCQ. Ek MCQ 1 mark ka nahi, 0.8 ka kar denge, or whatever we can do is, what else we can do is, we can give you marks out of 50 first, then convert it into 40. And then you will have on your sheet 40 marks, your marks out of 40. But your paper will be of 50 marks, so don't get confused. We are already telling you, so don't get confused. Paper will be of 50 marks, there will be 50 MCQs in the form of MCQs, assertion, reason, and case study. But you will get the marks out of 40. We'll be converting those 50 marks into 40, right? Yes, Rishit. Yes, Rishit, what do you want to ask? Good morning, ma'am. Good morning. Ma'am, ye jo 50 MCQs honge, inme choice hogi ki itne karne hain. At the school level, you won't be getting internal choice at all. Not even a single question will have an internal choice. All the questions will be compulsory. Right? From the board side, you have a lot of internal choice you must have seen in the sample paper. But at the school level, we are not offering any internal choice. Right? And what else? Distribution. Physics will be of 19 marks. Agar 40 mein se dekha jaye, toh physics 14 ki hai, chemistry 16 and bio 11. 40 mein se distribution ye hai. But we have added one case study more. So physics aapki 19 marks ki ho gayi. Bio will be then of 16 marks. Out of 50 if we see. And rest of the marks with chemistry. Okay, fine now. So I hope the distribution of marks and paper pattern, that is clear to you. Syllabus is only light chapter. Theek hai? Chaliye. Write down a numerical problem. We are going to do numericals today of lenses and mirrors. Write down velocity of light in the air is, velocity of light in the air is 3 into 10 raised to power 8 meter per second. And velocity in a medium is, velocity in a medium is 1.5 into 10 raised to power 8 meter per second. Find refractive index of the medium. Find refractive index of the medium. So which formula you will be using? Which formula you will use? Refractive index ka kaun sa formula use karenge hum? Mu equal to?
velocity of light in the air divided by velocity of light in a medium means mu is equal to c by v. So simple formula आपके सामने है c by v. So put in the values and find the refractive index of the medium. So how much is the refractive index of the medium? Bhavin, what is the answer? टू आ गया. टू. सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ दिस मीडियम इज टू. दैट इज टू. व्हाट इज स्नेल्स लॉ? स्नेल्स लॉ, हु विल टेल मी? स्नेल्स लॉ क्या होता है? आपको यही फॉर्मूला बहुत मुश्किल से रिकॉल हो रहा है. स्नेल्स लॉ होता है ना राघव, यू टेल मी व्हाट इज स्नेल्स लॉ? इज दिस इज अ कांस्टेंट एज एज एंड इज इक्वल टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. म्यू इज इक्वल टू साइन आई ओवर साइन आर. फॉर्मूला क्या है? म्यू इज इक्वल टू साइन आई अपॉन साइन आर. दिस इज द फॉर्मूला. चलिए लिखे क्वेश्चन. लाइट रेज ए एंड बी, लाइट रेज ए एंड बी फॉल ऑन एन ऑप्टिकल कंपोनेंट एक्स, फॉल ऑन एन ऑप्टिकल कंपोनेंट एक्स एंड कम आउट एज सी एंड डी. And come out as C and D. Light rays A and B are incident on an optical component. Component means optical means based on light. X and come out as C and D. Come out in the form of C and D. The optical component is, options are, optical component is concave lens, convex lens, convex mirror or prism. Keep on the table. Concave lens, convex mirror, or prism. What is the right answer? Concave lens. Concave lens, yes. Because concave lens is diverging in nature. So rays are diverging, scattering. So that means this optical component must be a concave lens that is diverging the rays of light. So these types of questions can also be there, right? Next is an object is placed at 35 centimeter distance. An object is placed at 35 centimeter distance from a concave mirror of focal length 15 centimeter, from a concave mirror of focal length 15 centimeter, the mirror will produce, options are magnified real image, magnified virtual image, diminished real image, or image of same size as object. Image of same size as the object. चलिए बताइए क्या होगा. Of same size. Image of same size as the object. लेट अस सी फर्स्ट ऑफ ऑल वेयर इज द ऑब्जेक्ट कैप्ट. कंकेव मिरर है ना, 15 पे इसकी फोकल लेंथ है, फोकस इज एट 15 सेंटीमीटर. सो वेयर इज सी? सी इज एट 30 सेंटीमीटर. एंड वेयर हैज बीन द ऑब्जेक्ट कैप्ट? इट इज कैप्ट एट 35 सेंटीमीटर, मीन इट इज कैप्ट बियॉन्ड सी. सो वेयर विल बी द इमेज फॉर्म बिटवीन सी एंड एफ?
इमेज विल बी फॉर्म्ड बिटवीन सी एंड एफ एंड इट विल बी स्मॉल इन साइज डिमिनिश्ड एंड रियल एंड इन्वर्टेड. तो आपका आंसर आएगा डिमिनिश्ड एंड डिमिनिश्ड रियल इमेज सी पार्ट. योर आंसर इज डिमिनिश्ड रियल इमेज ऑफ स्मॉल साइज. Diminished real image, image of small size. Okay, next one. F is equal to R by 2 is valid for, options sun lo. For convex mirror but not for concave mirror. B for concave mirror but not for convex mirror. C for both convex and concave mirror. D neither for convex nor for concave mirror. कैसे? अरे दोनों mirrors के लिए applicable है. We are using F is equal to R by 2 for all types of mirrors. So both C part is correct. Both convex and concave mirror. ये हर mirror के लिए applicable है. ठीक है? नहीं होती है बट दे आर आस्किंग एफ इज इक्वल टू आर बाय टू वैलिड है कि नहीं. फॉर्मूला वैलिड है कि नहीं? फॉर्मूला तो वैलिड है ना. हाँ एफ इज इक्वल टू आर बाय टू इज वैलिड फॉर विच मिरर. बोथ द मिरर्स. इट इज वैलिड फॉर बोथ द मिरर्स. राइट न्यूमेरिकल नाउ. एन ऑब्जेक्ट 20 सेंटीमीटर फ्रॉम अ स्फेरिकल मिरर. An object 20 centimeter from a spherical mirror gives rise to a virtual image. Gives rise to a virtual image 15 centimeter behind the mirror. 15 centimeter behind the mirror. The type of mirror and its focal length is. Type of mirror and its focal length is. चलिए find out करिए. So you are given u object का distance and v image का distance. तो type of mirror कौन सी है जो virtual image बना रही है 15 centimeter behind the mirror. ठीक है. If you think of convex mirror, the image is formed. Where is the image formed? On same side of object? कि उधर ही बनती है. नहीं बनती उधर ही है. ना तो कैसे पता चलेगा कौन सा मिरर है आपको. हाउ विल यू कम टू नो 20 सेंटीमीटर आपका यू है और वी है आपका 15 सेंटीमीटर. राइट. तो क्या फिर आप करोगे. हाउ विल यू सॉल्व. एनी आइडिया. हाउ विल यू फाइंड द नेचर. नेचर तो आपको फोकल लेंथ के साइन से भी पता चल जाएगा बट वी का साइन क्या लेना है फर्स्ट ऑफ ऑल. V पॉजिटिव लोगे कि नेगेटिव. यस इन बोथ द केसेस V इज राइट साइड. आपकी अगर कन्केव मिरर होता तो भी वर्चुअल इमेज राइट साइड पे बनती है और अगर कन्वेक्स होता तो भी इमेज राइट साइड पे बनती है. तो V पॉजिटिव लेके चलिए. फोकल लेंथ का जो भी साइन आएगा उसके बेसिस पे हम मिरर का नेचर बता सकते. यस वेरी सिंपल क्वेश्चन देन. सो U इज एंड V इज. U इज 20 minus 20 centimeter and V is 15 centimeter because they are saying that it is formed behind the mirror. So for mirror you will use mirror formula and you will find the focal length minus 1 by 20 plus 1 by 15. So how much is the focal length? 60 centimeter positive. So that means the mirror is which one? Convex mirror. Kiski focal length positive hoti hai? Convex ki. So that means nature of the mirror is convex and focal length is 60 centimeters. Okay, write the next one. If any doubt is there, you can ask. A real image of an object. Yes, Rishit. मैम ये जो अभी आपने क्वेश्चन लिखवाया था लाइट रेज ए एंड बी फॉल ऑन एन ऑप्टिकल कंपोनेंट एक्स एंड कम आउट एज सी एंड डी. मैम इसमें कन्वेक्स मिरर नहीं आ सकता.
वो भी डाइवर्ज ही करता है। नो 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 नो, उसमें दूसरी साइड पे जा रही है ना रेज। अगर आपका कॉन्वेक्स होता तो ये ऐसे दो ए एंड बी आ रही हैं, तो वो तो इधर चली जाती है, लेंस में से दूसरी साइड पे जाती है। ये कंकेव लेंस है, इसमें रेज रिफ्रैक्ट होती हैं, उसमें तो रिफ्लेक्ट होके वापस जा रही थी, तो हाउ कैन इट बी कन्वेक्स मिरर, इट शुड बी कंकेव लेंस। देखो डिफरेंस पता लग रहा है, कॉन्वेक्स में तो ये रिफ्लेक्ट होके उधर ही चली जाती हैं, इसमें ये रिफ्रैक्ट हो रही है, मीडियम में से पास होके दूसरी साइड पे जा रही है। इज दैट ओके रिशित? मैम उसमें तो, मैम पर क्वेश्चन में तो यही दिया कि कम आउट, उसमें ये थोड़ा ना दिया रिफ्लेक्ट हो रही है या रिफ्लेक्ट हो रही है। डायग्राम दिया हुआ है ना? ओके मैम, डायग्राम गिवन था उसमें। चलिए नेक्स्ट लिख रहे थे हम, अ रियल इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट प्लेस्ड ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, अ रियल इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट प्लेस्ड ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ अ कंकेव मिरर ऑफ अ कंकेव मिरर ऑफ फोकल लेंथ 12 सेंटीमीटर, कंकेव मिरर ऑफ फोकल लेंथ 12 सेंटीमीटर इज फॉर्म्ड एट अ पॉइंट is formed at a point which is 10 centimeter more distant from the mirror than the object. 10 centimeter more distant from the mirror than the object. The magnification of the image is, magnification of the image is, options are 2, 1.5, 1, 2.5. I repeat, a real image of an object placed on principal axis of a concave mirror of focal length 12 centimeter is formed at a point which is 10 centimeter more distant from the mirror than the object. What is the magnification of the image? So u is how much? U is minus, focal length is 12 centimeter, and which mirror they have given? Real image is a concave, focal length is negative. Formed at a point which is 10 centimeter more distant from the mirror than the object. So iska matlab v kya hai yahan pe? How much is v here? V is u plus 10. According to the question, v जो है u plus 10 है, u में हम 10 plus कर दें तो वो आता है, right? तो अब हम कौन सा formula use कर सकते हैं? First of all, let's start preparing some ray diagrams to have a better understanding. हाँ, ये 12 हो गया आपका और ये आपका 24 पे हो गया, कैसे? U प्लस 10, U कितना है वो तो मैंने ही ना पता, U में 10 और प्लस कर दो, उससे हमें अभी भी पता नहीं चल रहा। सपोज कर लो ऑब्जेक्ट बिटवीन P एंड F हो, मतलब 10 सेंटीमीटर पे पड़ी हो, तो V आपकी 10 पे बन रही हो और 20 पे बन रही हो, तो वी कांट से, पर दैट इज नॉट पॉसिबल, उस केस में तो वर्चुअल इमेज बनती है ना। क्वेश्चन में कहाँ गए मैंने? हाँ, रियल इमेज बन रही है ना फर्स्ट ऑफ ऑल, तो इट कांट बी बिटवीन एफ एंड पी। अब इसको सपोज कर लो बिटवीन सी एंड एफ, आपकी मतलब 20 पे रखी है ऑब्जेक्ट, तो इमेज उसका मतलब 30 पे बन रही है, ये पॉसिबल हो सकता है? हाँ ले सकती, मतलब कि आपका जो वी है वो नेगेटिव है, यहाँ से ये पता चल रहा है रियल इमेज है तो वी इमेज इसी साइड पे बन रही होगी, वी नेगेटिव। अब आप लगाइए मिरर फॉर्मूला एंड फाइंड यू, तो पुट द वैल्यूज, -1/12 इज -1/u, u का माइनस u पुट करोगे और -1/u+10। चलिए सॉल्व दिस एंड फाइंड यू,
यहां से सॉल्व करके यू आ जाएगा आपके पास। आप वैसे यू को नेगेटिव ना लो तो भी ठीक है, आपका यू अपने आप नेगेटिव आ जाएगा। हम वैसे भी कौन सा न्यूमेरिकल में यू नेगेटिव ले रहे थे, वो तो अपने आप आता है, तो डोंट टेक यू नेगेटिव, इसको ऐसे रहने दीजिए, बट वी को लेना पड़ेगा आपको। चलो फाइंड इट आउट। क्वाड्रेटिक बन जाएगी आपकी। एक मिनट, फैक्टर क्या बनेंगे? 40 और 30 बनेंगे। एक मिनट, कुछ गड़बड़ है क्या? हाँ ऐसे ही बनाओगे फैक्टर? ये तो 1200 बन गया ना, 40 into 30 तो 1200 बन गया ना प्रोडक्ट, वहां तो 120, तो फिर फैक्टर्स क्या आएंगे आपके? सम या डिफरेंस आपका 10 होना चाहिए और प्रोडक्ट होना चाहिए इतना। तो क्वाड्रेटिक में गड़बड़ आ रही है ना, तो इसका मतलब यू को नेगेटिव ही लेना पड़ेगा आपको, यू नेगेटिव लो। ठीक है, ये प्लस हो गया। अब ठीक, अब बनाओ क्या बनता है। एक मिनट, इधर भी चेंज हो जाएगा अब आपका, यू स्क्वायर प्लस 10u और हाँ ऊपर भी माइनस यहाँ पे आ जाए, तो -1/12 इज यू इंटू यू प्लस 10 माइनस यू प्लस 10 माइनस माइनस 2u माइनस 10, यहां से चेंज हो गया ना। नाउ क्रॉस मल्टीप्लाई, अब बनाओ फैक्टर। अब बनाओ फैक्टर। अब बनता नहीं बन रहा, फैक्टर्स बन रहे? एनीवन हैज सॉल्व? यस, व्हाट आर यू रीडिंग राघव? व्हाट इज योर आंसर? क्लोज दिस बुक, क्लोज दिस बुक। ये सॉल्व नहीं कर रहे आप, यू आर डूइंग समथिंग एल्स। इधर आ जाओ आप, यहाँ बैठो, सॉल्व कर रहे?
क्या आंसर आया आपको? इधर आ जाओ, इधर अब इक्वेशन ठीक है. वैसे उन्होंने U20 दिया हुआ है, तो वो डिस्क्रिमिनेंट लेके कर ले, वो आता है आपको डिस्क्रिमिनेंट लेके कर ले. क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी आती है आपको? नहीं आती, फैक्टराइजेशन से ही आती है. इसके फैक्टर नहीं बन रहे, नहीं बन रहे फैक्टर्स. 120 है ना, अगर हम 40 नहीं, आपको फैक्टराइजेशन करनी पड़ेगी मिडिल टर्म की, तभी यहाँ पे फैक्टर आएंगे. आंसर इन्होंने दिया हुआ U20, पर एक फैक्टर 20 तो हो ही नहीं सकता अगर 14 आ रहा था, तो 20 तो नेवर पॉसिबल. हाँ ठीक है, आ जाए. ये बन जाएंगे ना 20U+6U, -20+6 is 14, एंड 6 × 20 is 120, तो बन तो गए. तो U -20 + 6 U -20 = 0, तो U -20 or U+6 आ गया आपका 0. तो U की अब दो ऑप्शंस हैं, 20 या -6, विच वन वी कैन एक्सेप्ट, वी हैव टू सी. हम 20 एक्सेप्ट कर सकते हैं क्योंकि वो बिटवीन एफ एंड बी पे रियल इमेज नहीं बनेगी, तो आपका U होगा -20 cm. U will be -20 cm then. ठीक है, सो फाइंड द मैग्निफिकेशन ऑफ, मैग्निफिकेशन फॉर अ मिरर इज -V/U, माइनस और V भी निकल जाएगा यहां से. V कितना है? U+10, तो -20 + 10, U is 30, V is -30 cm, तो -30 एक माइनस और है ओवर -20, तो आर आंसर इज -1.5. रियल इमेज के लिए मैग्निफिकेशन तो नेगेटिव ही आनी है, वो तो ठीक है, उन्होंने साइन नहीं दिया. सो मैग्निफिकेशन ऑप्शन इज 2, 1.5, 1, 2.5 में से आपका आंसर है 1.5. नेक्स्ट, अ कैंडल फ्लेम, एनी डाउट टू एनीवन? अ कैंडल फ्लेम 3 cm हाई, अ कैंडल फ्लेम 3 cm हाई इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ 3 m फ्रॉम अ वॉल, इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ 3 m फ्रॉम अ वॉल. हाउ फार फ्रॉम द वॉल how far from the wall must a concave mirror be placed in order that it may form an image of the flame, it may form an image of the flame 9 cm high on the wall. Image of the flame 9 cm high on the wall. Options are 450 cm, 150 cm, 225 cm, 300 cm. 300 cm. A candle flame 3 cm high is placed at a distance of 3 m from a wall. How far from the wall must a concave mirror be placed in order that
इट मे फॉर्म एन इमेज ऑफ द फ्लेम 9 सेंटीमीटर हाई ऑन द वॉल. इमेज ऑफ द फ्लेम 9 सेंटीमीटर हाई ऑन द वॉल. तो ये सिचुएशन है. यहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ी है, कैंडल की हाइट भी 3 सेंटीमीटर है और इसका डिस्टेंस भी 3 सेंटीमीटर है फ्रॉम द वॉल. क्या रह गया आपका? मीटर है. नहीं, अ कैंडल फ्लेम 3 सेंटीमीटर हाई इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ 3 मीटर फ्रॉम अ वॉल. हाउ फार फ्रॉम द वॉल मस्ट अ कनकेव मिरर बी प्लेस्ड इन ऑर्डर दैट इट मे फॉर्म एन इमेज ऑफ द फ्लेम 9 सेंटीमीटर हाई ऑन द वॉल. मतलब कि मैग्नीफाइड इमेज बनाए. तो कहाँ पे हम रखे हैं उस मिरर को? मैग्नीफाइड इमेज, रियल एंड मैग्नीफाइड इमेज, व्हेन इट विल बी फॉर्म, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन सी एंड एफ. व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन सी एंड एफ. ठीक है, तो इमेज डिस्टेंस आपका कितना हो गया? इसका मतलब वॉल पे तो इमेज बननी है ना, 3 सेंटीमीटर फ्रॉम द वॉल नहीं है. उन्होंने पूछा मिरर कहाँ पे रखते हैं, U कितना हो, U चाहिए हमें. और वॉल पे जो इमेज बन रही है, दे आर सेइंग दैट इज एट अ डिस्टेंस ऑफ 3 मीटर. दिस इज द सिचुएशन, दिस इज ऑब्जेक्ट, दिस इज इमेज फॉर्मड ऑन द वॉल. ये सिचुएशन है. तो V कितना है? हाउ मच इज V? V इज U प्लस 3. इसका मतलब आपका V कितना है? माइनस U प्लस 3. और U को आप माइनस U लोगे, दैट इज ऑल्सो नॉट गिवेन. ठीक है, और मैग्निफिकेशन निकालो पहले. H2 और H1 दिए हुए हैं आपको, 9 दिया हुआ है और वो 3 दिया हुआ है. रियल है तो -9, तो मैग्निफिकेशन इज -3. यहां से भी आ गया आपके पास. एंड मैग्निफिकेशन ऑफ अ मिरर इज -V/U. माइनस गेट कैंसल्ड. तो V को आप पुट करोगे 3U. V को 3U भी आ रहा है. ये कैसे आ रहा है? एक मिनट, 9 सेंटीमीटर ऑन द हाई ऑन द वॉल. हाँ ठीक है, आपको साइज ऑफ इमेज भी दिया हुआ है, साइज ऑफ इमेज भी दिया हुआ है. तो यहां से वी को हम कैसे पुट करेंगे? हाँ चलो, दो इक्वेशन आ गई आपको, आपके पास दो इक्वेशन आ गई, इनको भी सॉल्व कर सकते हो. यू डोंट नीड मिरर फॉर्मूला. आप इसको अब यहाँ पे पुट करके यू निकाल सकते. तो आंसर नोट कर लो, चेक इट आउट कि वेदर यू आर गेटिंग द सेम आंसर. 450 सेंटीमीटर मींस योर यू विल बी 4.5 मीटर. 450 सेंटीमीटर और 4.5 मीटर इट विल बी.